दोस्तों नमस्कार, मेरा नाम गोलू है और आप देख रहे हैं गोलू मिनी ब्लॉग्स। तो कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप लोग सब मस्त होंगे, स्वस्थ होंगे। तो आज हम लोग जा रहे हैं मानिकपुर की ओर। दोस्तों हम लोग आ गए हैं अब सतना, और सतना में देख रहे हैं कैसे ये सब आज सुबह सुबह का माहौल है। दोस्तों हम लोग आ गए हैं गांधी चौक सिविल लाइन पर दोस्तों, और हम लोगों को लगी थी भूख, जो ले लिए हैं केला, और ये रखे हैं केला, और ये हमारे भाई भी हैं जो कि गाड़ी चला रहे हैं। तो और हम लोग आ गए हैं ये कोठी मोड़ मानिकपुर की ओर के लिए जाने के लिए। तो अब आगे चलते हैं, देखते हैं वहाँ का नज़ारा कैसा है। दोस्तों यहाँ का जो नज़ारा है बहुत ही सुंदर नज़ारा है। आप देख ही सकते हैं कितनी मस्त लहरें चल रही हैं और नदी भी बढ़िया उफान में चल रही है। तो हम आ गए हैं मानिकपुर, और आप लोग आ गए हैं मानिकपुर स्टेशन में, ये देख सकते हैं। और अब हम लोग जा रहे हैं, ये देख सकते हैं।